हाथ दोनों पीछे ले लो ऐसे। सर उधर करो, पैर इधर। ढीला थोड़ा। थोड़ा नीचे जाओ। उठ जाओ अभी। अभी कैसा लग रहा? ठीक लग रहा। हाँ फिटनेस लग रहा था। हाँ, ऐसा लग रहा है खुल गया पूरा। खुल गया पूरा। जी जी। कब से था आपको प्रॉब्लम है? ये 2-3 साल से था ये। 2-3 साल। जी। तो अभी कितने टाइम में, कितने टाइम में आपको अभी अच्छा लग रहा है? अभी अपन जो पहला सेशन करे, हाँ। अभी अब जैसे झटके दिए तो थोड़ा ऐसा लग रहा है खुल गया पूरा अंदर। अच्छा हाँ, जो फिट पना था वो ख़त्म हो गया अभी समझो। अच्छा। खुला मालूम हो रहा है अभी। 2-3 साल से ये प्रॉब्लम था। गर्दन में भी उसमें भी था। हाँ। पीठ के अंदर बहुत फिटनेस लगता। अच्छा अब वो थोड़ा ढीला लग रहा है। अच्छा। तो बाकी लोगों को आप क्या बोलना चाहेंगे जो फिटनेस के ऊपर ध्यान नहीं देते? मेरे ख्याल से उनको ध्यान देना चाहिए। हाँ और जो भी सर जैसा बता रहे एक्सरसाइज, वो एक्सरसाइज करना चाहिए। और बाकी अगर कुछ ऐसा मसला होगा तो सर को जो है विज़िट करके उनको बताना चाहिए, ओके। इससे फ़ायदा होता है। ये आपका वीडियो सोशल नेटवर्किंग पे डाल सकते जी डाल सकते हैं। हैं? ओके, क्या नाम है आपका? अब्दुल अंसार। अब्दुल्ला। जी। थैंक यू।